पाकिस्तान की नहीं है फ्रेंडशिप, पाकिस्तान की नहीं है फ्रेंडशिप। मैडम पहले तो हमारे वीवर को ये बताएं कि इस शिप के आने का मकसद क्या है और क्या एक्टिविटी रहेगी इनकी। जी वालेकुम सलाम, थैंक यू वेरी मच, शुक्रिया आपका बहुत बहुत ये यहाँ पे आप आए और हमें कवर भी करें। शिप जो है ये खैर सगाली के दौरे पे आई है और इसके साथ मेडिकल डॉक्टर्स आए हैं और 2 दिन का हम मेडिकल कैंप करें इनके साथ और काउंटी और कीनियन गवर्नमेंट के साथ मिलके और नेवी डॉक्टर्स के साथ। इधर ही चानी में एयरपोर्ट के पास हेल्थ रेफरल सेंटर है, वहाँ पे 15 और 16 को मेडिकल कैंप होगा। उसकी हमने एडवर्टाइजमेंट भी की है, काउंटी ने फ्लायर्स भी इसके किए हैं और वो हर तरह की बेसिक मेडिकल ट्रीटमेंट, छोटी बड़ी सर्जरी, डेंटल, सब कुछ अवेलेबल होगा। तो क्या इस दौरान पाकिस्तानी कम्युनिटी के साथ भी नेवी के जवान मुलाकातें करेंगे? हाँ जी बिल्कुल, यहाँ पे डॉक्टर हारून हैं, वो स्टार ऑफ होप एक NGO चलाते हैं। उन्होंने यहाँ पे डिफरेंट ऑर्गेनाइजेशंस के साथ मिलकर एक पाकिस्तान मेडिकल सेंटर खोला है, जो नेवी के कमांडर हैं उसमें वो भी हमारे साथ इफ्तिताह करने जाएंगे। माथे पे चांद तारा सजा के जब तक जाए ये कहते रहे हम, जीवे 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 पाकिस्तान, जीवे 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 पाकिस्तान। Alhamdulillah ji, overseas Pakistani Global Foundation Africa, we are very warm welcome to Pakistan Navy ship Alamgir। मैं कंपाला से आया हूँ शिप को वेलकम करने के लिए और पाकिस्तानी कम्युनिटी की तरफ से हम फ्लावर लेके आए हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जी हमारे वीवर को ये बताएं आप किस जज्बे के साथ इस नेवी के शिप को वेलकम करने के लिए आई हैं? ये हमारे पाकिस्तान का है, हमें बहुत खुशी हो रही है देख के, दुआएं दे रही हैं अल्लाह इनको सलामत रखे। अल्हम्दुलिल्लाह, हम देखिए पाकिस्तान के पास इस तरह के कई शिप हैं और इस मुल्क को हमारे जो आर्मी और नौजवान हैं उस मुल्क को आगे लेके जा रहे हैं और सियासतदान सिर्फ खा के और जा रहे हैं। पाकिस्तान की सियासी तारीख देखें तो उन्होंने मुल्क को लूटा है और हमारे नौजवानों ने, फौजियों ने इस मुल्क को बनाया। सर मेरा नाम आदिल है और मैं यहाँ सिक्योरिटी सुपरवाइज़र हूँ पाकिस्तान हाई कमीशन में। तो आज पाकिस्तानी नेवी शिप आया है, आप किस जज्बे के साथ इधर आए हैं? ये हमारी फ़ौजी हैं और ये समुद्रों में, बॉर्डरों पे हमारे लिए जागते हैं और हम चैन की नींद सोते हैं अपने घरों में, अपने मुल्क में, तो हम इसलिए इनको वेलकम करने आए हैं। आता है मेडिकल टूरिज़म के बारे में और लोगों को जो यहाँ मेडिकल ट्रीटमेंट उनको चाहिए उनको देता है। जिस तरह से 2021 में हमने 4,300 लोगों को ट्रीट किया जिनको मेडिसिन की ज़रूरत थी, स्मॉल सर्जरी, माइनर सर्जरी भी हमने कर दिए। तो ये एक इसी सिलसिले की कड़ी है और इंशाल्लाह चलती रहेगी और ये अभी भी 3 दिनों के लिए आई है मोम्बासा में स्टे। जीवे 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 पाकिस्तान, कितनी ही कुर्बानियों से मिला है वतन तू वफा का। पाकिस्तानी नेवी शिप में जितना स्टाफ था सबका कोरोना टेस्ट हो रहा है। कीनियन गवर्नमेंट की तरफ से ये पॉलिसी है कि ये सबका कोरोना टेस्ट करेंगे, फिर इनको इजाज़त होगी कि ये बाहर जा सकेंगे। और आज जुम्मे का दिन है, जुम्मे के दिन ये शिप आया है और कल हफ्ते के दिन इन्होंने कैंप शुरू करना है, मेडिकल कैंप शुरू होगा, वो 2 दिन जारी रहेगा।
गया है। कीनियन गवर्नमेंट ने ये जगह प्रोवाइड की है पाकिस्तान नेवी शिप को, और पाकिस्तानी हाई कमीशन और पाकिस्तान नेवी मिल के ये कैंप ऑर्गेनाइज़ कर रहे हैं। सही दिल खिला है, तेरा एहसास है सबसे प्यारा, हम तुम्हारे हैं और तू हमारा, जब तक चाहे ये कहते रहे हम। जीवे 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 पाकिस्तान, जीवे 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 पाकिस्तान, सीने से तेरा परचम लगा के, माथे पे चांद तारा सजा के, जब तक चाहे ये कहते रहे हम। जीवे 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 पाकिस्तान, जीवे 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 पाकिस्तान, जीवे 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 पाकिस्तान, जीवे जीवे जीवे। My name is Godfrey Nyongesa Nato, the acting CCM for Health Services. The crew aboard a Navy ship from the Republic of Pakistan, and today and tomorrow we are here for a medical camp. And this medical camp is actually being hosted by the Republic of Pakistan, basically by the crew that came aboard the ship that I have told you. And this medical camp is targeting over 2,000 people. I'm the Commodore Azhar, the mission commander for this Pakistan Navy ship Alamgir, which is over here. And we have been around the Africa because we think Africa is a very wonderful and a very important continent. And at the last part of our leg, we are here in the Kenya because we are here with the message of peace and love from the people of the Pakistan. We think Kenya is a very important country in this East Africa, and also that we want to have more relations with the Kenyan Navy as well as the Kenyan government. And this is a very small step in that direction, but this shows our intention that what we want to have is more collaboration with Kenya in future, and we wish best of luck to the Kenyan people from the people of the Pakistan. How many medics on board? So we are here with the medical team of 18 personnel. That include the specialist doctors, that include the child specialist, the medical specialist, as well as the dentist, and there are 6 of those specialist doctors available with us. My name is Lieutenant Colonel Vincent Omondi, the Staff Officer 1, Kenya Navy Medical. Pakistan Navy visit. This collaboration goes a long way to ensure the naval fraternity, our mission and our mandate is well kept, and it has given us a good opportunity for the medical personnel to reinteract between the Pakistan Navy and our Kenya Navy medical personnel. Thank you very much, and we are here for the 2 days to give to the less fortunate population free medical camp, which is actually very important for this community. Assalamu alaikum, good morning. I'm the High Commissioner of Pakistan. My name is Saklan Sayyeda. As you know, our Pakistan Navy ship has come for a goodwill visit to Kenya. It has moved all around Africa, all the continent of Africa. They've brought a medical team with them of specialists and surgeons and dentists. They will be performing duties in the medical camp at the Chani Referral Center for 2 days. And this is a part of the goodwill visit also, and also a way to cement or strengthen the relations that we have with Kenya. We have a 78-year-old relationship with Kenyan people, and I think this is one of the most prestigious honor that we have, that our ship is here. And at this moment I'd like to just mention here that, you know, we need to move further, we need to strengthen further relationships between not only the counties but also the governments of Pakistan and Kenya. सर ये बताइएगा कि आज पहला दिन है ये कैंप का, तो आज आपने कितने मरीज़ों का आपके पास कैपेसिटी है कि जो आप इनके टेस्ट वगैरह हो? इसके लिए हम लोग, हमारे पास जो डॉक्टर्स हैं अवेलेबल हैं, मेडिसिन भी अवेलेबल हैं, जितने भी पेशेंट्स आए हम लोग वी आर रेडी फॉर, वी आर गेयर्ड अप फॉर दैट. और इंशाल्लाह जो भी पेशेंट जो है वो शाम 5 बजे तक यहाँ आएगा. जितने भी नंबर्स हुए, जब तक हम
उन तमाम को देख ना सकें हम नहीं जाएंगे इंशाल्लाह। और यही हमारा बेसिक पर्पज़ है यहाँ आने का, और इसके लिए हम वी आर रेडी कि हम दिन या रात उसके बगैर देखें, इंशाल्लाह अपना काम जारी रखेंगे। जी थैंक यू।